मिसिंग भी नहीं करेगी, पेट्रोल एवरेज भी ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा ये आपको सामने इंजेक्टर नज़र आ रहे होंगे, इंजेक्टर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको 3 ऐसी वजूहत बताऊंगा जिसकी वजह से गाड़ी मिसिंग करती है, झटके मारती है। तो मतलब जब गाड़ी चल रही हो, आप एक्सीलेटर पैडल पे प्रेस करते हैं तो गाड़ी झटका मारती है, या फिर ऐसा होता है बाज़ औक़ात जैसे ही आप जंप पर रुकते हैं तो गाड़ी झटका मारती है, फिर दोबारा चलती है। तो ये मसला मेरे साथ भी पेश आया है। 2-3 मरतबा गाड़ी को मैंने चेक करवाया है, वो मिसिंग का मसला हल नहीं हुआ था, लेकिन फिर एक बंदे ने मतलब मसला खैर हल कर दिया है। तो वो मसला हालांकि मामूली सा था, हल नहीं हो रहा था। 2-3 बार पहले मैंने चेक कराया था, मसला हल नहीं हो रहा था, लेकिन आखिरकार वो हल हो गया है। तो आपको दिखाने का मकसद ये है कि आप भी अपनी गाड़ी को लाजमी चेक करें। अगर आपकी गाड़ी में मिसिंग का कोई मसला है, अगर आपने उसको हर तरफ से चेक करवा लिया है, उसके पुर्जे चेक करवाए हैं, फिर भी मिसिंग नहीं जा रही, तो आप ये भी लाजमी चेक करें जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहली जो वजह है, पहले मैं वो आपको दिखा देता हूँ। गाड़ी की मिसिंग नहीं जा रही थी, तो ये देखें, ये आपको जिस तरह मैंने थंबनेल में भी नज़र आ रहा होगा, ग्रिप आपको नज़र आ रही होगी। ग्रिप इसकी ख़राब थी, टूट चुकी थी। तो ख़ास तौर पर ये ग्रिप जो डिस्ट्रीब्यूटर के नीचे यहाँ पे लगती है, तो कल्टस में ख़ास तौर पर जब इसमें से कोई तार टूट जाए, कोई तार ख़राब हो जाए, तो गाड़ी झटके मारती है या स्लो नहीं ठहरती। तो ये देखें, ये नई लगी हुई है, ये काबली आई है 250 की, जेनवन, जो मतलब गाड़ी के साथ की होती है काबली। तो कल्टस में अक्सर ये जो ग्रिप होती है, इसका एक तो ये मसला होता है, अक्सर इस ग्रिप की वजह से ये मिसिंग करती है या स्लो नहीं ठहरती। इसकी ग्रिप लाजमी चेक करवा लें, ये ख़राब है तो इसको ठीक करवाएं, चेक कराएं, चेंज करवा लें। और जो दूसरी बात मैं आपको बता रहा हूँ, गाड़ी में अक्सर हम लोग चेक करते रहते हैं और चीज़ें, मतलब ग्रिपें चेक करते हैं या कंप्यूटर के कोई मसले होते हैं, लेकिन मसला ये है कि गाड़ी के जो प्लग होते हैं, अगर गाड़ी में से कोई प्लग शॉर्ट हो जाए तो गाड़ी मिसिंग करती है। गाड़ी के प्लग लाजमी चेक कराएं। अगर गाड़ी के प्लग एक ख़राब है या 2-3 ख़राब है, मतलब शॉर्ट हो चुके हैं, तो इस वजह से भी गाड़ी मिसिंग करती है। और प्लग से भी ज़्यादा अहम जो तीसरी वजह है, वो गाड़ी के प्लग की वायर्स हैं। अब मैं आपको अपनी इस गाड़ी का फॉल्ट बता रहा हूँ जो इसका हल नहीं हो रहा था, हालांकि एक मामूली मसला था। इसकी ये आपकी देख रहे हैं ना, इसको ये जो प्लग वाली ये केबल है, ये इनकी ये ठीक है, बिल्कुल सही है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी, मतलब ये चारों ठीक है। लेकिन मसला इसका था, ये जो डिस्ट्रीब्यूटर में लग रही है ना, ये आपको मैं दिखा देता हूँ, ये ख़राब थी। करंट तो मतलब ये दे रही थी, गाड़ी चलती भी थी, स्टार्ट भी होती थी, कोई मसला नहीं था, लेकिन चलते वक्त ये मामूली सी मिसिंग करती थी। या बाज़ औक़ात जब हम कोई स्पीड ब्रेकर पे आहिस्ता करते, कोई जंप वगैरह पे इसको रोकते थे, तो फिर ये मामूली सी मिसिंग करके फिर चलती थी। तो इसकी ये केबल ख़राब थी, मतलब इसका करंट जो था वो कम जा रहा था। ये हमने चेंज की है, गाड़ी का पिक भी ठीक हो गया है, गाड़ी की मिसिंग भी ठीक हो गई है, बिल्कुल गाड़ी ओके हो गई है। और उससे पहले मुझे ये मामला पेश आया था, ये मसला पेश आया था, इसकी ये ग्रिप ये ख़राब थी, ये चेंज करा, ये गाड़ी ओके हो गई है। तो इनके अलावा अक्सर कंप्यूटर का एक आईसी होता है, वो भी ख़राब हो जाए, उड़ जाए, तो गाड़ी मिसिंग करती है। बाकी इसके अलावा और चीज़ें मैंने आपको पहले ही बताई हैं। बाज़ औक़ात ये ग्रिपों की तारें टूट जाती हैं या बिल्कुल ये लूज़ होती हों, तो फिर भी गाड़ी मिसिंग करती है। तो इसी तरह से गाड़ी की मतलब और मिसिंग की वजूहत होने के बावजूद ये भी अहम होती हैं, ख़ास तौर पे गाड़ी के प्लग वायर्स, और जो मैंने ये वाली आपको ग्रिप बताई है। और इसके अलावा अगर किसी गाड़ी की थ्रॉटल बॉडी का मसला है, इसमें एक बटरफ्लाई होती है थ्रॉटल बॉडी में, अगर वो ख़राब हो जाए, मतलब गाड़ी चल के वो ख़राब हो जाए, तो फिर भी गाड़ी मिसिंग में मसला करती है। गाड़ी का जो आरपीएम है वो कम ज़्यादा होता रहता है। तो इसके अलावा अगर मतलब गाड़ी में कोई मसला है, मिसिंग का मसला या आरपीएम अप डाउन हो रहा है, तो फिर उसको आप चेक करवा सकते हैं, उसका मतलब स्कैनर लगवा के चेक करवा लें। तो यही 3 अहम वजूहत थी। हालांकि ये मामूली हैं, कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता, लेकिन इसी मामूली मसले की पूरी गाड़ी पर असर पड़ता है। गाड़ी पिक नहीं देती, गाड़ी जो है ना पेट्रोल भी ज़्यादा खर्च करती है, गाड़ी में चलाने का वो मज़ा नहीं रहता। जबकि अगर ये आप इसका मसला ठीक करा लें, हालांकि एक मामूली सा मसला है, अगर कोई प्लग ख़राब है तो प्लग चेंज करवा लें, तो फिर गाड़ी का पिक भी ओके हो जाएगा और मिसिंग भी नहीं करेगी, पेट्रोल एवरेज भी ठीक हो जाएगी। और इसके अलावा ये आपको सामने इंजेक्टर नज़र आ रहे होंगे, इंजेक्टर,
یہ انجیکٹر اگر خراب ہے، یہ انجیکٹر مطلب کام نہیں کر رہے تو پھر بھی گاڑی مسئلہ کرتی ہے. اگر یہ چاروں انجیکٹر میں سے کوئی ایک بھی خراب ہو جائے تو گاڑی کا پک کم ہو جائے گا، گاڑی مسنگ بھی کر سکتی ہے، یا خاص طور پر گاڑی بیٹھنے لگ جاتی ہے. تو یہ چیزیں تو خیر وہ الیکٹریشین یا مکینک جو ہوتا ہے وہ خود چیک کر کے آپ کو بتا دے گا. تو یہی اہم چیزیں ہوتی ہیں. اور خاص طور پہ کلٹس گاڑی میں یہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، یہ والی گرپ ہوتی ہے. تو مجھے اس مسنگ نے بہت زیادہ تنگ کیا تھا اور ٹائم بھی نہیں تھا اس کو مطلب تفصیلاً چیک کروانے کا. تو پھر جب موقع ملا تو پھر اس کو صحیح طرح سے چیک کیا ہے تو یہ کیبل نکلی ہے. تو حالانکہ اس کا کرنٹ ویسے وہ اس نے پہلے بھی چیک کیا تھا، گاڑی کو سٹارٹ کروا کے یہاں پہ لگاتا تھا تو پھر وہ اس کیبل سے حالانکہ کرنٹ بھی صحیح آ رہا تھا لیکن پھر بھی گاڑی مسئلہ کرتی تھی. یہ کیبل چینج کرنے سے گاڑی کا بالکل مسئلہ حل ہوا ہے. گاڑی کے پک میں بھی فرق پڑ گیا ہے، گاڑی کا پک صحیح ہو گیا ہے، مسنگ بھی ختم ہو گئی ہے. تو آج کی ویڈیو اسی حوالے سے تھی، اور انشاءاللہ مزید کوئی چھوٹے موٹے مسئلے مسائل ہوں گے تو انشاءاللہ ان پر بھی ویڈیوز بنائیں گے. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو لائک کریں، اور آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے میرا چینل لازمی سبسکرائب کریں. آپ کے تعاون کا شکریہ. اللہ حافظ.